हेलो स्टूडेंट्स, आज हम समझेंगे बेसिक नेचर ऑफ एमिन्स। तो एमिन्स का बेसिक नेचर किस तरीके से अपन को डिफाइन करना है ये हम जानेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर हमें ये देखना है कि 1 डिग्री एमिन, 2 डिग्री एमिन या 3 डिग्री एमिन कौन सा ज़्यादा बेसिक नेचर का होता है, ये आपको देखना है यहाँ पर। तो आपको एमिन्स के बेसिक नेचर को एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ पर 3 इफेक्ट जो अप्लाई होंगे। कितने इफेक्ट? 3 इफेक्ट अप्लाई होंगे। जो सबसे पहला जो होगा वो हम देख रहे हैं प्लस आई इफेक्ट, है ना। प्लस आई इफेक्ट के बेस पर यदि हम देखें तो कौन सा एमीन ज़्यादा बेसिक नेचर का होता है। अब जो प्लस आई इफेक्ट के बेसिस पर हम देखें तो देखो, ये तो हमारे पास है क्या, RnH2, ये हमारे पास क्या है 1 डिग्री एमीन, और ये हमारे पास है 2 डिग्री एमीन। ठीक है, यहाँ पर हम H और यहाँ पर जोड़ देंगे अब 2 और। यहाँ पर दो ग्रुप है जो कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को क्या कर रहे हैं, इस नाइट्रोजन के ऊपर बढ़ाएंगे। आपको पता है कि नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर प्रेजेंट होता है। फिर थर्ड हमारे पास होगा तीसरा, जो कि होगा RnR, और यहाँ पर भी है R, यहाँ पर होगा लोन पेयर। ठीक है, ये हमारे पास है 3 डिग्री एमिन। तो 1 डिग्री एमिन, 2 डिग्री एमिन और 3 डिग्री एमिन, हु इज मोर बेसिक ऑन द बेसिस ऑफ प्लस आई इफेक्ट। प्लस आई इफेक्ट के बेसिस पर यदि हम देखें तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर कितने ग्रुप है, यहाँ पर 3 ग्रुप है जो कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को इस नाइट्रोजन के ऊपर बढ़ा रहे हैं, और यहाँ पर 1 ग्रुप है, यहाँ पर 2 ग्रुप है, और यहाँ पर 3 ग्रुप है। अब देखो, प्लस आई इफेक्ट के बेस पर हम देखें तो कौन सा नाइट्रोजन है तीनों एमिन्स में जो इजीली लोन पेयर को डोनेट कर पाएगा। तो हम यहाँ पर देखें कि जो ये वाला है, क्योंकि यहाँ पर 3 प्लस आई इफेक्ट है या 3 प्लस आई इफेक्ट वाले ग्रुप जुड़े हुए, जिससे ये तीनों ही ग्रुप नाइट्रोजन के ऊपर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाएंगे, जिससे ये लोन पेयर को क्या करेगा, इजीली डोनेट कर देगा। तो यहाँ पर यदि ऑर्डर देखें तो 3 डिग्री इज मोर बेसिक, देन 2 डिग्री, देन 1 डिग्री। यहाँ पर ऑर्डर होगा 3 डिग्री, फिर होगा 2 डिग्री, और फिर होगा 1 डिग्री। तो ये वाला जो ऑर्डर होगा ये किस में होगा, ये जो होगा वो गैसेस फेज में होगा। किस में होगा? गैस फेज में। गैस फेज में भी ले सकते हैं आप और एक्वस फेज में भी ले सकते हैं। तो प्लस आई इफेक्ट के बेस पर हमें ये पता लग रहा है कि यहाँ पर 3 डिग्री मीन्स इज मोर बेसिक, 2 डिग्री देन 1 डिग्री। ये तो हुआ हमारा किस फेज पर, गैस फेज और एक्वस फेज में। ठीक है, तो प्लस आई इफेक्ट बढ़ेगा, प्लस आई इफेक्ट बढ़ेगा तो बेसिक नेचर ऑफ एमिन्स भी क्या होगा, या बेसिसिटी भी लिख सकते हैं अपन, बेसिसिटी भी क्या होगी, बढ़ेगी। ये हमें समझ में आ चुका है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर 3 ग्रुप है जो कि 3 प्लस आई इफेक्ट को बढ़ा रहे हैं, तो प्लस आई इफेक्ट इंक्रीज होगा तो बेसिसिटी भी इंक्रीज होगी। चलो अब दूसरा इफेक्ट देखते हैं, सॉल्वेशन इफेक्ट। क्या है हमारे पास? सोल्वेशन इफेक्ट। सोल्वेशन इफेक्ट के बेस पर हम देखें कि कौन सा एमिन ज़्यादा बेसिक नेचर का होता है, तो ये अप्लाई होगा ओनली एक्वस फेज में। किस में होगा? एक्वस फेज में। ये गैसेस फेज में अप्लाई नहीं होगा। ठीक है, अब आपको पता है कि जो RnH2 1 डिग्री एमिन हो, चाहे 2 डिग्री एमिन हो, चाहे 3 डिग्री एमिन हो, तीनों में ही लोन पेयर प्रेजेंट होता है नाइट्रोजन के। और वाटर में जब इसको डिसॉल्व करेंगे तो आपको पता है वाटर में क्या होता है, H+ प्रेजेंट होता है। ये अपने लोन पेयर क्या करेगा, यहाँ पर अप्रोच करेगा, और H+ को अप्रोच करने के बाद क्या फॉर्म कर लेगा, यहाँ पर RnH3, और यहाँ पर आ जाएगा प्लस चार्ज, क्योंकि नाइट्रोजन ने कितने बॉन्ड बना लिए, 4 बॉन्ड बना लिए। अगर एमिन्स को हम पानी में डिसॉल्व करेंगे तो क्या होगा, ये H+ एमिन से जुड़कर क्या फॉर्म करेगा, RnH3+ फॉर्म कर रहा है। ठीक है, और ये RnH3+ जो है वो जितना ज्यादा स्टेबल होगा, एमिन्स की बेसिसिटी क्या होगी, उतनी ज्यादा होगी। ठीक है, तो इसके स्टेबिलिटी के ऑर्डर पर यदि हम देखें तो ये कब स्टेबल ज्यादा होगा, ये हमें देखना है ना। अब हम यहाँ पर बात करें, जो केटायन फॉर्म हो रहा है आपके पास RnH3+, अब ये जितना ज्यादा स्टेबल होगा तो स्टेबिलिटी जो होगी, इसकी स्टेबिलिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द बेसिसिटी ऑफ एमिन्स। ठीक है, ये क्या होगा, बेसिसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। ये जो केटायन फॉर्म हो रहा है यहाँ से H+, मतलब तीनों एमिन्स को हम जब वाटर के अंदर डिसॉल्व करेंगे, और ये जो केटायन फॉर्म हो रहा है, ये केटायन जितना ज़्यादा स्टेबल होगा उतना ज़्यादा बेसिसिटी होगी। चलो तो अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर। अब आपको पता है स्टेबिलिटी कब ज़्यादा होगी, जब एनर्जी क्या होगी, जब एनर्जी जो रहेगी वो डिक्रीज होगी, तो स्टेबिलिटी क्या होगी, स्टेबिलिटी जो रहेगी वो इंक्रीज होगी। ये भी आपको पता है कि जब एनर्जी डिक्रीज होती है किसी भी सिस्टम में, पूरा केमिस्ट्री हो चाहे फिजिक्स हो, एनर्जी यदि डिक्रीज होगी तो स्टेबिलिटी क्या होगी, इंक्रीज होगी। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर, तो देखो ये हमारे पास है
H है ना। अब यहाँ पर हम जोड़ रहे हैं क्या, ये हमारे पास है 1 डिग्री Mn, ठीक है, दिख ही रहा होगा आपको। यहाँ पर नाइट्रोजन ने 4 बॉन्ड बनाया, इस पर प्लस चार्ज आया, ठीक है। ऐसे ही जब 2 डिग्री को वाटर के अंदर डिसोल्व करेंगे तो क्या होगा, RN R और यहाँ पर होंगे 2H, ये भी आपको क्लियर पता चल रहा होगा। इस पे आ जाएगा प्लस का चार्ज, ठीक है। फिर 3 डिग्री एमिन्स को हम वाटर पे डिसोल्व करेंगे तो क्या होगा, RN R R और यहाँ पर होगा H और इस पर आ जाएगा प्लस चार्ज। देखो अब यहाँ पर ये हमारे पास कौन सा है, 1 डिग्री है, ये हमारे पास 2 डिग्री है और ये हमारे पास है 3 डिग्री। चलो, तो सबसे ज़्यादा स्टेबल केटायन कौन सा है ये हमें देखना है। तो देखो एनर्जी को डिक्रीज करेंगे हम तो स्टेबिलिटी क्या होगी, बढ़ेगी, और स्टेबिलिटी बढ़ेगी तो बेसिसिटी बढ़ेगी। पता ही आपको स्टेबिलिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू बेसिसिटी। तो यहाँ पर तीनों की बात हम करें तो देखो ये वाटर से कितने हाइड्रोजन बॉन्ड बना पाएगा, ये वाटर से 3 हाइड्रोजन बॉन्ड में, क्योंकि इसके पास 3 हाइड्रोजन, देखो यह हाइड्रोजन नाइट्रोजन से जुड़ा, यहाँ भी हाइड्रोजन नाइट्रोजन से और यहाँ भी हाइड्रोजन नाइट्रोजन से। 1 डिग्री एमिन्स की बात कर रहे हैं। अब यहाँ से कितने वाटर के साथ, तो यहाँ पर एक OH2 यहाँ जुड़ सकता है, एक OH2 यहाँ जुड़ सकता, मतलब H2 और एक यहाँ पर जुड़ सकता है। यहाँ पर 3 वाटर के मॉलिक्यूल से जुड़ रहे हैं, है ना। ये यहाँ तक हमारा क्या है, 1 डिग्री एमिन इसके ऊपर, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास 3 वाटर मॉलिक्यूल्स अटैच हो सकते हैं। और 3 वाटर मॉलिक्यूल, आपको पता है जब भी बॉन्ड नया फॉर्म होता है तो एनर्जी क्या होती है, रिलीज होती है। एनर्जी रिलीज होगी मतलब एनर्जी डिक्रीज होगी, और एनर्जी डिक्रीज होगी मतलब स्टेबिलिटी क्या होगी, इंक्रीज होगी, और स्टेबिलिटी बढ़ेगी तो बेसिसिटी भी क्या होगी, बढ़ेगी। यहाँ पर 3 वाटर मॉलिक्यूल कंबाइन हो रहे। अब यहाँ की बात करें जब 2 डिग्री एमिन्स की, तो यहाँ पर कितने वाटर मॉलिक्यूल, एक वाटर मॉलिक्यूल यहाँ पर होगा और एक वाटर मॉलिक्यूल यहाँ पर होगा। यहाँ तो 2 वाटर मॉलिक्यूल्स कंबाइन हो रहे, तो इसकी कंपेयर में इसकी स्टेबिलिटी क्या है, कम है, ठीक है। और यहाँ की बात हम करें तो यहाँ पर तो सिर्फ एक ही वाटर मॉलिक्यूल अटैच हो पा रहा है, यहाँ पर 2 वाटर मॉलिक्यूल अटैच हो पा रहे हैं और यहाँ पर 3 वाटर मॉलिक्यूल्स अटैच हो पा रहे हैं। तो देखो आप यदि यहाँ पर स्टेबिलिटी का ऑर्डर चेक करें तो देखो यहाँ पर 3 बॉन्ड फॉर्म हुए होंगे तो एनर्जी रिलीज होगी, और एनर्जी यहाँ पर सबसे ज़्यादा कम होगी क्योंकि यहाँ पर तो 2 ही बार वाटर मॉलिक्यूल्स अटैच हो रहे हैं और यहाँ पर तो एक ही बार वाटर मॉलिक्यूल अटैच हो रहा है। तो यहाँ तो एक ही बॉन्ड फॉर्म हो रहा है तो यहाँ पर एनर्जी रिलीज होगी, पर इसकी कंपेयर में यहाँ पर कम एनर्जी रिलीज होगी। और इन दोनों की कंपेयर करें तो यहाँ ज़्यादा एनर्जी रिलीज होगी, यहाँ पर कम एनर्जी रिलीज होगी। कभी भी याद करें आप कि जब भी बॉन्ड फॉर्म होता है तो बॉन्ड फॉर्म जो होगा वहाँ पर एनर्जी रिलीज होगी, एनर्जी रिलीज होगी मतलब वहाँ पर एनर्जी डिक्रीज होगी और स्टेबिलिटी बढ़ेगी। तो यहाँ पर जो ऑर्डर आएगा वो क्या आ रहा है हमारे पास, देखो सबसे ज्यादा 1 डिग्री क्योंकि इसकी एनर्जी ज्यादा से ज्यादा रिलीज होगी, और एनर्जी जितनी कम होगी स्टेबिलिटी उतनी बढ़ेगी, और स्टेबिलिटी बढ़ेगी तो बेसिसिटी भी बढ़ेगी। तो यहाँ पर जो ऑर्डर होगा 1 डिग्री का सबसे पहले आएगा, देन 2 डिग्री, देन 3 डिग्री। तो आपको ऑर्डर अच्छी तरीके से क्लियर हो चुका होगा कि ऐसा ऑर्डर क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर सबसे ज्यादा एनर्जी रिलीज हो रही है, ठीक है। और हमें पता चला कि स्टेबिलिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू बेसिसिटी। तो ये वाला जो केटायन है वो ज़्यादा स्टेबल है, फिर 2 डिग्री और फिर 3 डिग्री। तो यहाँ पर आएगा 1 2 3। ये तो हमारा दूसरा हुआ सॉल्वेशन इफेक्ट, आपको अच्छी तरीके से क्लियर हो चुका है। पहला था प्लस आई इफेक्ट। अब तीसरा जो देख लेते अपन, तीसरा जो होगा वो नेक्स्ट पेज पर हम देख लेते। तीसरा जो होगा वो होगा प्लस आई इफेक्ट पर। किस पर बेस्ड होगा, प्लस आई इफेक्ट, सॉरी प्लस आई तो हम पहले देख चुके हैं। अब होगा स्टेरिक हिंड्रेंस। क्या होगा, स्टेरिक हिंड्रेंस। स्टेरिक हिंड्रेंस के बेस पर हम देखें, जो तीसरा हमारे पास है स्टेरिक हिंड्रेंस। स्टेरिक हिंड्रेंस के बेस पर हम देखें तो देखो यहाँ पर है, ये हमारे पास RNH2, ठीक है। ये हमारे पास क्या है, 1 डिग्री एमिन है। ये हमारे पास है 2 डिग्री एमिन है, ठीक है। और ये हमारे पास है 3 डिग्री एमिन। अब देखो स्टेरिक हिंड्रेंस के बेस पर हम देखें तो कहाँ से लोन पेयर को इजीली अप्रोच कर पाएंगे आप, यहाँ से या फिर यहाँ से या फिर यहाँ से। आपको पता चल ही रहा 1 डिग्री, 2 डिग्री और 3 डिग्री, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास 3 एमिन्स है। अब 3 एमिन्स के बेस पर हम यदि देखें तो 1 डिग्री, 2 डिग्री और 3 डिग्री, कौन सा एमिन्स जल्दी से लोन पेयर या किस एमिन से हम लोन पेयर को इजीली अप्रोच कर पाएंगे, 1 डिग्री, 2 डिग्री या 3 डिग्री से। देखो यहाँ पर क्राउडीनेस ज़्यादा है तो लोन पेयर को अप्रोच करने में ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। यहाँ पर 2 ही प्लस आई इफेक्ट वाले ग्रुप जुड़े हैं, मतलब यहाँ पर क्राउडीनेस इसकी कंपेयर में यहाँ पर कम है, और इसकी कंपेयर में यहाँ पर तो एक ही ग्रुप जुड़ा है ना। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर यदि ऑर्डर देखें हम तो यहाँ से लोन पेयर को अप्रोच करना इजी होगा। इसलिए यहाँ पर जो ऑर्डर होगा 1 डिग्री, देन 2 डिग्री, देन 3 डिग्री, ये ऑर्डर होगा, ठीक है। आपको अच्छी तरीके से क्लियर हो रहा होगा। देखो इसके पहले हमने नेक्स्ट पेज पर यहाँ पर देखा कि जो प्लस आई इफेक्ट में क्या रहा है, 3 to 1,
ठीक है। सॉल्वेशन इफेक्ट के बेस पर 1 2 3 और स्टेरिक हिंड्रेंस के बेस पर आ रहा है 1 2 3। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि जो पहला हमने देखा, देखो प्लस आई इफेक्ट पर क्या आया, प्लस आई इफेक्ट पर आया आपके पास 3 2 एंड 1 डिग्री। दूसरा हमने क्या देखा यहाँ पर, दूसरा हमने सॉल्वेशन देखा, क्या देखा, सॉल्वेशन इफेक्ट के बेस पर क्या आया 1 2 एंड 3 डिग्री। और तीसरी हमने बात करी क्या, स्टेरिक हिंड्रेंस। तो स्टेरिक हिंड्रेंस के बेस पर क्या आया, हिंड्रेंस के बेस पर आया हमारे पास 1 2 एंड 3 डिग्री। आपको अच्छी तरीके से क्लियर हो रहे होंगे तीनों इफेक्ट। अब हम जनरली बात करें तो यदि वो डिपेंड करेगा, देखो एवेंस का बेसिक नेचर यहाँ पर अलग अलग आ रहा है तीनों ही में, है ना, इन दो में सेम है, बाकी यहाँ पर थोड़ा सा अलग आ रहा है। तो आप किसी भी कंपाउंड की बेसिसिटी को किस थ्योरी या किस कॉन्सेप्ट की हेल्प से एक्सप्लेन करेंगे, ये सबसे इंपॉर्टेंट थिंग है। तो वो डिपेंड करेगा आप यहाँ पर आर की जगह पर क्या ले रहे हैं। तो देखो यदि आपने लिया आर की जगह पर, है ना, इफ फर्स्ट केस में हम ले रहे हैं, केस नंबर फर्स्ट में हम ले रहे हैं R इज इक्वल टू C2H5, मतलब R की जगह आप क्या ले रहे हो C2H5। अब R की जगह आप जब C2H5 लेंगे तो क्या होगा यहाँ पर, देखिए C2H5 का होल ट्वाइस और यहाँ पर होगा NH, ये चीज़ आप याद रखिए, इसको हम बोलेंगे 2 डिग्री, ठीक है। फिर होगा यहाँ पर C2H5 का 3 एंड N, और फिर होगा आपके पास C2H5NH2, ये होगा हमारे पास 1 डिग्री। तो 2 डिग्री 3 डिग्री और 1 डिग्री ये ऑर्डर होगा। अब ये ऑर्डर जो है वो कैसे आया, वो एक्सपेरिमेंटली आया। कैसे आया, एक्सपेरिमेंटली आया। याद रखिए आप, ऐसा कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं है, एक्सपेरिमेंटली इसको डिटरमाइन किया गया। अब एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइन किया गया होगा तो कैसे किया गया होगा, देखो यहाँ पर आ रहा है क्या ऑर्डर, 2 डिग्री 3 डिग्री और 1 डिग्री, ठीक है। अब 2 डिग्री 3 डिग्री 1 डिग्री आ रहा है, तो देखो तीनों ही केस में हम देखें तो यहाँ पर देखो 2 डिग्री तो है ना इंटरमीडिएट है सबके तीनों के बीच में, यहाँ तो 3 1 1 आ रहा है, बट यहाँ पर 2 डिग्री ज़्यादा डोमिनेंट है, मतलब यहाँ पर तीनों ही कॉन्सेप्ट अप्लाई किए, ठीक है। फिर आया आपके पास 3 डिग्री। 3 डिग्री की बात हम करें तो यहाँ पर क्या डोमिनेट किया होगा, प्लस आई इफेक्ट ज़्यादा डोमिनेट किया, इसीलिए यहाँ पर 3 डिग्री को ज़्यादा प्रायोरिटी दी है। और फिर आ रहा है आपके पास 1 डिग्री, क्या आ रहा है 1 डिग्री आ रहा है। तो ये ऑर्डर होगा हमारे पास जब आर की जगह आप क्या ले रहे हो C2H5, है ना। अभी मैं इसकी ट्रिक भी बताऊंगा किस तरीके से याद रखना। अब केस नंबर सेकंड में आप ले रहे हो क्या, केस नंबर सेकंड में आप ले रहे हो आर की जगह CH3, क्या ले रहे हो, आर की जगह आप CH3 ले रहे हो, मतलब मिथाइल ग्रुप ले रहे हैं। यहाँ पर हमने इथाइल ग्रुप लिया, यहाँ पर हम मिथाइल ग्रुप ले रहे हैं। ये भी आपका एक्सपेरिमेंट लिए तो क्या आया, देखो CH3 का होल ट्वाइस और यहाँ पर है NH, फिर यहाँ पर आ रहा CH3 NH2 और फिर आ रहा है यहाँ पर CH3 का होल थ्राइस और N, ये हमारे पास क्या है 3 डिग्री। अब यहाँ पर क्या है 2 डिग्री, सॉरी ये 2 डिग्री हमारे पास, तो यहाँ पर आएगा 2 डिग्री, फिर 2 डिग्री के बाद आएगा आपके पास 1 डिग्री, देखो 1 डिग्री, और उसके बाद आएगा आपके पास 3 डिग्री, ठीक है। अब आपको ये चीज़ कैसे याद रखना है, तो देखो ये भी एक्सपेरिमेंटली, ये भी एक्सपेरिमेंटली। जब आपने इथाइल ग्रुप लिया तो इथाइल मिथाइल की कंपेयर में बड़ा ग्रुप है, देखो 2 कार्बन आ रहे हैं यहाँ पर 1 कार्बन आ रहा है, तो 2 डिग्री तो दोनों में, देखो दोनों में प्रायोरिटी हम 2 डिग्री को तो दे रहे। तो याद कैसे रखना है, बड़ा ग्रुप तो बड़े नंबर को प्रायोरिटी देंगे। देखो यहाँ पर सेकंड नंबर पे 3 डिग्री आ रहा है और यहाँ सेकंड पे आ रहा है 1 डिग्री, तो आपको बड़े ग्रुप में बड़े नंबर को प्रायोरिटी देना है, मतलब 2 3 1 होगा, और यहाँ पर क्या होगा, छोटे ग्रुप में छोटे नंबर को प्रायोरिटी देना 2 1 3 होगा। तो किस बेस पर आया ये तीनों ही इफेक्ट के मिले जुले प्रोडक्ट पर बेस्ड है। यहाँ पर हमने जब, और ये किस में है, ये भी एक्वस फेज में है और ये भी क्या है एक्वस फेज में, तो दोनों ही एक्वस फेज में। मिथाइल ग्रुप ले लो चाहे इथाइल ग्रुप ले लो, यहाँ पर हमने देखा कि जो मिथाइल ग्रुप में 2 डिग्री, क्योंकि 2 डिग्री तो दोनों में देखो इंटरमीडिएट है, मॉडरेट लेवल का, 2 तो दोनों तीनों में ही काय में आ रहा है, बीच में आ रहा है, तो 2 डिग्री को सबसे ज्यादा प्रायोरिटी दी। फिर किसको दी हमने, 1 डिग्री को दी। 1 डिग्री में दी मतलब यहाँ पर हमने क्या अप्लाई किया होगा, सॉल्वेशन और स्टेरिक हिंड्रेंस को प्रायोरिटी दी एज कंपेयर टू प्लस आई इफेक्ट, इसीलिए 1 डिग्री को हमने ज्यादा बड़ा बताया यहाँ पर, मतलब ज्यादा बेसिक बताया। और फिर आया हमारा 3 डिग्री, और यहाँ की बात हम करें तो 2 डिग्री जब इथाइल ग्रुप लिया, फिर 3 डिग्री 1 डिग्री, तो यहाँ पर किसको प्रायोरिटी दी होगी, प्लस आई इफेक्ट को प्रायोरिटी दी एज कंपेयर टू सॉल्वेशन और स्टेरिक हिंड्रेंस, तो यहाँ पर हमने 3 डिग्री ज़्यादा बेसिक नेचर लिया और यहाँ पर 1 डिग्री। तो याद रखिए आप 2 3 1 एंड 2 1 3 किस तरीके से याद रखना है। यहाँ 3 डिग्री जो एम से ज़्यादा बेसिक है 1 की कंपेयर में, क्योंकि बड़ा ग्रुप है, तो बड़े ग्रुप में बड़े नंबर को प्रायोरिटी देना, छोटे नंबर में छोटे ग्रुप को प्रायोरिटी देना। तो बहुत ही अच्छे तरीके से आपको क्लियर हो चुका होगा कि किस तरीके से एम के बेसिक नेचर को एक्सप्लेन कर सकते हैं। थैंक यू।